नमस्ते दोस्तों, आपका स्वागत है ऑटोमेटिक में। आज हम बात करेंगे DTCP 0300 के बारे में, जिसे कहते हैं रैंडम मल्टीपल सिलेंडर मिसफायर डिटेक्टेड। ये कोड गाड़ी की सबसे आम और परेशान करने वाली प्रॉब्लम में से एक है। जब आपकी गाड़ी का इंजन ठीक से फ्यूल बर्न नहीं करता तो सिलेंडर मिसफायर करते हैं। इसका मतलब है कि पावर सही तरीके से नहीं बन रही। ECM यानी इंजन कंट्रोल मॉड्यूल इसको डिटेक्ट करके P0300 कोड दिखाता है। इसके कुछ मुख्य कारण हो सकते हैं: स्पार्क प्लग या इग्निशन कॉइल खराब, फ्यूल इंजेक्टर ब्लॉकेज या फ्यूल प्रेशर कम, वैक्यूम लीकेज, कंप्रेशन प्रॉब्लम या फिर ECM सॉफ्टवेयर सेंसर इश्यू। सिम्टम्स: लक्षण, इंजन झटके लेना, जर्किंग, गाड़ी का पिकअप कम होना, फ्यूल की ज्यादा खपत, कभी कभी इंजन स्टार्ट न होना। सबसे पहले स्पार्क प्लग और कॉइल चेक करें। फ्यूल इंजेक्टर साफ करवाएं। एयर इनटेक और वैक्यूम लीकेज चेक करें। अगर समस्या बनी रहे तो कंप्रेशन टेस्ट और ECM स्कैन जरूरी है। ध्यान रखें, गाड़ी को ज्यादा देर तक मिसफायर के साथ मत चलाएं, वरना कैटेलिटिक कन्वर्टर खराब हो सकता है और खर्चा ज्यादा हो जाएगा। तो दोस्तों, ये था DTCP 0300